कर दिलिए। दोस्तों ये रेडियो बन रहा है, देखिए रेडियो बना रहे हैं। रेडियो का तार सब छूटा हुआ है बैटरी का। ये देखिए बैटरी का तार जोड़ रहे हैं। ये देखिए माइनस का तार प्लस का तार वॉल्यूम पर गया हुआ है, इसको भी जोड़ देते हैं और इस तरह से जुड़ा दिया। हम देखते हैं चलता है कि नहीं। चलो देखते हैं।